दोस्तों, मैं नीतू सिंगल प्लम्बिंग एंड हीटिंग की तरफ से हम लोग कॉन्टिनेंटल का भी एसी लगा रहे हैं डेकिन के साथ। तो कॉन्टिनेंटल का अगर आपको एसी लगवाना है तो आपको बहुत कॉम्पिटिटिव प्राइस में हम लगा देंगे। सेम डे आपको इंस्टॉलेशन हो जाएगा। ऑल द प्राइजेस आर इंक्लूडेड विथ 10 ईयर ऑफ वारंटी। अगर आपको 2 टन का लगवाना है दैट विल कॉस्ट यू 3450। अगर आपको 2.5 टन का लगवाना है तो इट विल कॉस्ट यू 3600 3600। और अगर आपको 3 टन का लगवाना है तो आपको पड़ेगा 3750। For more details you can always call on the below number. Thank you so much.